एक घने जंगल में एक चालाक तोता और एक शरारती बंदर रहते थे। एक दिन दोनों ने तय किया कि जो सबसे मीठा फल ढूंढेगा वही जंगल का राजा बनेगा। तोते ने उड़कर ऊंचे पेड़ से लाल फल तोड़ा, बंदर ने नीचे से पीला फल पाया। जब दोनों ने चखा, तोते का फल खट्टा और बंदर का मीठा निकला। तोता हंसकर बोला, राजा तू बन जा, पर याद रख, किस्मत भी मेहनत जितनी जरूरी होती है। दोनों हंस पड़े और दोस्ती और भी गहरी हो गई। लेकिन वह बंदर अभी भी खुश नहीं है, क्योंकि किसी ने वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब नहीं